नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर ज्ञान 24/7 चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं बलगम वाली खांसी के बारे में, जिसमें गले एवं फेफड़ों में जमा हुआ काला पीला बलगम निकालना, सांस फूलना, इन सभी समस्याओं से बचने के लिए मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे कफ सिरप के बारे में जिसका नाम है अस्ताकाइन एलएस सिरप। इस सिरप के बारे में पूरी जानकारी मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। कितना इसका डोज लेना है, कौन कौन लोग इसको ले सकते हैं, क्या क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, इसके लिए बने रहे वीडियो में अंत तक। दोस्तों, अस्ताकाइन एलएस सिरप एक प्रकार से शुगर फ्री सिरप है जो कि स्टार मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया गया है। यह 100 ml की पैकिंग में होता है जिसका प्राइस है मात्र 116 रुपये। अस्ताकाइन एलएस सिरप लियोसल्बुटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सिल, हाइड्रोक्लोराइड एवं गुआइफेंसिन इतने प्रकार के ड्रग से यह मिलकर बना होता है, जो कि पुराने से पुरानी खांसी एवं टीबी के इलाज के लिए यूज किया जाता है। यह आपको मेडिकल स्टोर पर अस्ताकाइन एलएस के नाम से आसानी से मिल जाएगा। इसको यूज करने से पहले एक बार बोतल को शेक करके ही यूज करें। इसको लेने का डोज का तरीका है 10 ml सुबह, दोपहर, शाम तीनों टाइम। अब इसको कौन कौन लोग ले सकते हैं, जैसे चेस्ट पेन वाले, जिनको सांस की परेशानी हो वो लोग ले सकते हैं। खांसी, गीली खांसी जिसमें बलगम निकलता है, सीने में जकड़न सी होती हैं, वो लोग इसको ले सकते हैं। इस सिरप को ज़्यादा मात्रा में लेने पर कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिले हैं, जैसे जी मचलाना, घबराहट होना, चक्कर आना, उल्टी जैसा मन होना आदि प्रकार की परेशानी अगर आपको देखने को मिल रही हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, इस प्रकार मेडिसिन से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें और बने रहे हमारे चैनल डॉक्टर ज्ञान 24/7 में। धन्यवाद।